हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ गणेश टॉक वर्ल्ड। तो गाइस आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ पिटबुल पपीज़। ये पपीज़ अवेलेबल हैं उत्तर प्रदेश में गाज़ियाबाद से। तो अगर आप गाज़ियाबाद में रहते हैं या गाज़ियाबाद इन पपीज़ को लेने जा सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ तभी आप ओनर से कांटेक्ट कीजिएगा। ओनर का डायरेक्ट कांटेक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप उनसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। गाइस मदर और फादर दोनों की ही पिक्चर्स आपको दिख जाएंगी, तो आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिस बच्चे के लिए आप पे कर रहे हो वो बड़ों के ऐसा निकलेगा तो आपका पैसा वर्थ है या नहीं है। जो प्राइस है बहुत ही जेन्युइन रखा है सर ने, बहुत ही जेन्युइन। जो प्राइस है वो रखा है मेल का 9,000, फीमेल का 8,000। मेरे ख्याल से बहुत ही जेन्युइन है। बाद बाकी अगर आपको और नेगोशिएशन ट्राई करना हो तो यार कर लेना, हो सकता होगा तो ज़रूर हो जाएगा। तो गाइस मेरे ख्याल से मैंने आपको सारी डिटेल्स बता दी हैं। एंड हाँ, प्लीज़ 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 भाई, डिलीवरी के पीछे मत पड़ना। डिलीवरी में ही सारे फ्रॉड, सारे स्कैम्स होते हैं। तो मेरे ख्याल से मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं। अगर कुछ छूट गया हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो चलिए गाइस, आप ज़्यादा टाइम नहीं करते हैं, आप लोग वीडियो देख लीजिए।